हेलो गाइस, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत हुई। मैं आपको स्वागत करती। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक ये वाली मॉडल वाली आरसी कार को, रेसिंग कार को अनबॉक्स करने वाले। तो ये ऐसा कुछ है। इसके दो मॉडल है। एक आप देख सकते हैं, ये मैक्लारेन है, मेरे पास मैक्लारेन है, और ये बुगाटी का एक और है, अनबॉक्स करने वाले हैं इसको। तो चलो, मैंने ऑलरेडी ओपन कर रखा है इसको। तो ऐसे करने के बाद मेरे हाथ में मेरा कैमरा पकड़ा है, ये ऐसे करना है। ओपन क्यों नहीं? तो ओपन करने के बाद मैं आप सभी को मिलता हूँ। ओके, तो यहाँ पे अनबॉक्स कर चुके हैं हम। तो एक और मिनट यार गाइस। तो यहाँ पे हमारा एक कार है, ये हमारी कार है, और ये हम हैं, और हमारी पार्टी हो रही है। तो ऐसे हम इसको ऐसे सीधा कर सकते हैं। ये एक और बात, ये 550 का है, 550 रुपये का है, इस स्टोर से खरीदा। और ये 6+ है, 6 साल से ज़्यादा बड़े बच्चे ही इसको खरीद के खा ले। तो यहाँ पर अनबॉक्स करते हैं इसको रखती है। यहाँ पे हमारी कार है। मैंने इसको ऑलरेडी बहुत ड्राइव कर दिया है। पीछे दिखेगा आपको, ये रहा। यहाँ पे इसको इस साइड पर कर लेते हैं। ये ऑन हो गया, दिखता हो। तो यहाँ पे 1 मिनट। तो यहाँ पे मेरा 2 इससे 1 मिनट। मैं इसको ज़मीन पर रखने के बाद आपको बाकी दिखाऊं। तो यहाँ पे हमने इसको रख दिया है। तो ये यहाँ पर बहुत अच्छे से आ चुका है। तो चलो, हमारी वीडियो इतनी ही थी। तो बाय बाय, टाटा गाइस। एक और नई वीडियो में पक्की मिलते हैं। एक और बार आप इस गाड़ी का इंटीरियर देख लो। है इसका इंटीरियर है भाई, जिसका इंटीरियर है। तो यहाँ पे इतना ही काफ़ी है। आज की वीडियो में लाइक करो, सब्सक्राइब करो गाइस। बाय बाय।